Deepa ji, your best sporting moment, will that be Rio? Will that be the first time you made it to India? No. What? Everybody thinks it's Rio, but Boria, my best sporting moment was my third Para Asian Games javelin medal, because that was the third consecutive Para Asian Games medal with a third consecutive new Asian record. 5-0 down, 10 seconds that changed, Sakshi Malik changed Indian sport. मेरा पहला ओलंपिक्स था, बस मुझे अच्छा करना था. शायद मेरी मेहनत को देखते हुए भगवान ने उसी में ही मेरा मेडल दिया. बिल्कुल 5-0 डाउन थी और था कि एक ही मैच बाकी है. पूरा दिन में मैं 5 मैच खेल चुकी थी, बस ये जीतना है कैसे भी करके. तो जो लास्ट 3 मिनट थे उसमें मैंने कम बैक किया और बिल्कुल 7 सेकंड के पहले भी मैं हार रही थी, लेकिन 7 सेकंड में मेरा लकीली एक पॉइंट हुआ और वो विनिंग मोमेंट मुझे मतलब मैं अपनी लाइफ में कभी भी नहीं भूल सकती. तो बिल्कुल वो बिल्कुल मेरा मेमोरेबल मोमेंट है. उसके बाद भी मेडल्स आए, लेकिन मतलब सबसे ये सुनने के बाद कि साक्षी नहीं, अब ख़त्म हो गई है, कुछ नहीं कर सकती है, बस ओरियो में एक उसका एक चांस था, वो हो गया. वापस से कम बैक करने के बाद वो जो 22 वाली कॉमनवेल्थ गेम्स का गोल्ड की जो मेमोरी है ना, वो भी मैं जिंदगी में कभी नहीं भूलूंगी. तानिया, व्हेन दैट मोमेंट व्हेन यू बिकेम ग्रैंड मास्टर, दैट वाज अ बिग मोमेंट ऑफ कोर्स बिकमिंग अ ग्रैंड मास्टर. बट मोर रिसेंटली द ऑब्वियस आंसर वुड बी द चेस ओलंपिक दैट हैपेंड. बट फॉर मी आई थिंक देयर आर टू मोमेंट्स दैट रियली स्टैंड आउट, एंड वन ऑफ देम वाज व्हेन आई हैड जस्ट अबाउट स्टार्टेड प्लेइंग. इट वाज माय फर्स्ट टूर्नामेंट दैट आई हैड गॉन फॉर. And I was 6.5 years old. और मुझे याद है कि 11 games का tournament था. It was the Delhi State. And I had lost every single game in that. In one of the games, I'd actually fallen off to sleep on the board. And it was the next Delhi State event. And I was 7.5, 8 years old. And I finished second in that. And that was the first time that I felt that I could do it in chess. That at that age where I got the confidence. And I went to play the Asian Championship. I had gone to the final game. I was playing against a very strong Chinese opponent. She had won it the previous year. And after a crazy 6-hour fight, I managed to win that game. I remember, all of us said, you did not win a medal, but you had won a billion hearts. You had made social change, which I think is far more important in our country than a medal. Rani Rampal. First of all, I would like to thank you that you didn't ask me that time a question, because that is the best thing you can do with athlete in that moment, especially when they lose a medal. Tokyo was one of the best moment of life and one of the bad moment of life, I can say, ki, you know, because we were so close and so far. When you said na ki you won the heart of the country, but that time you don't realize ki aapne kuch aisa kiya hai, because aapke emotions waise hi rehte hain haarne ke baad na. But yes, jab hum country mein wapis aaye and we get to know ki logon ne subah uth ke 6 baje women's hockey ke matches dekhe, jahan pe cricket ke matches chal rahe hain lekin log hockey ke matches dekh rahe hain, wo bhi women's hockey ke matches. So I think that the change, you know, हमें लगा कि वाकई हमने कुछ किया है, लाइक ना ऑफकोर्स वो फिर भी पेन अंदर रहता है कि हम स्टिल हमारे पास वो ओलंपिक का मेडल नहीं है, एंड वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट कि हम पेरिस ओलंपिक्स में वो कर पाएं जो हम बहुत क्लोज से हमने मिस किया. Mehuli, after your own personal experience at 13 years of age, when you are being asked to leave an academy because of that freakish accident, then to play for India, then to win at the Asian level, at the Commonwealth level, Youth Olympics level, tell me. I mean, definitely my first ever, when I felt to a moment where what I can cherish for my entire life, has to be in 2016 nationals, the first time where I won a national medal, and not only one, but I won 9 medals at the same time. So that was amazing for me, because I didn't even realize that I was in the finals, and that too in 3 of the finals, youth, junior and senior, and that too I won medal there. So it was a great experience for me, and since then, like, I got selected to the team, I got selected to the senior team as well, went to all Commonwealth Games, Youth Olympics, and definitely the moment in the final when I know that I have to shoot a perfect shot, that is the gold medal shot, and
the challenge, the intensity, the feeling of that being standing there, and you just have to be responsible and shoot that perfect shot. And I think that moment, the feeling we get, any athlete, that the feeling we get, I think that we can't ever explain in words. To become number one at a sport, and that to a sport dominated by the Koreans, dominated by the others, how was it? How was it when you became number one? मैं जब 18 इयर्स की थी तब नंबर वन बनी थी, तब मुझे मतलब ही नहीं पता था, मुझे बस खेलना है, क्या नंबर वन क्या नंबर टू, मेडल से मतलब मेडल जीतो खेलो, मेडल जीतो खेलो, वैसा ही था. बट जब अभी जब मैं नंबर वन बनी, मैंने बोला फिर से हो गया प्रेशर वाला सिस्टम, क्योंकि तब तक बहुत कुछ पता चल गया था. एंड ओलंपिक के पहले नंबर वन बनी थी, एक उसका प्रेशर था और ओलंपिक का भी प्रेशर था. तो मतलब बहुत अजीब सा ही सिस्टम हो गया था, बॉडी में भी अलग सा ही हलचल हो गया था. और मुझे लगा था इस बार ठीक है, अभी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, अच्छे से मैंने मेहनत भी किया था, और लिटरली बहुत मैंने मेहनत किया था अपने मेंटल साइड पे. तो मुझे लगा था कि मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ. और क्या होता है ना कि जब हम किसी चीज़ का वेट करते रहते हैं और वो चीज़ सामने आते रहता है ना, तो हमको लगता है यार मैं अभी भी रेडी नहीं हूँ, थोड़ा और टाइम मिल जाएगा, थोड़ा और टाइम मिल जाता तो अच्छा होता. बट सडनली रियलाइज़ किया कि हम कभी रेडी नहीं हो सकते लाइफ में, हमको या तो करना होता है या तो नहीं करना होता है. तो लेट्स डू इट, करते हैं, हम रेडी हैं और हम करते हैं. यू सीन इट ऑल, बट फ्रॉम रियो टू becoming world champion again, how difficult was that comeback? इंजरी के बाद में तो वैसे डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि फिजिकली तो हम वैसे ही ब्रेक हो गए हैं, मेंटली भी ब्रेक हो जाते हैं. और रियो के टाइम पे मैं काफ़ी यंग थी, जोश बहुत ज़्यादा था, जोश के साथ में होश संभालना नहीं आता था. लेकिन वो रियो के बाद में जो सडन हुआ, एकदम से ये लगा कि पता नहीं क्या होगा अभी लाइफ में, ये लगा कि रेसलिंग गया, हाथ से गया. बिल्कुल मेडल तो गया ही है, लेकिन रेसलिंग का भी मुझे ये था कि मैं हर दिन यही सोचती थी कि रेसलिंग कैसे कर पाऊँगी रेसलिंग. तो वो एक लड़ाई शुरू हो गई कि रेसलिंग करना है दोबारा से. वो जो टाइम था, उस टाइम पे मुझे रेसलिंग का इम्पोर्टेंस मेरी लाइफ में क्या है वो समझ में आया था फर्स्ट टाइम. उससे पहले तो मैं ईजी वे में लेती थी कि ठीक है चलो हार गए जीत गए, रेसलिंग नहीं होगा तो कुछ और कर लेंगे. बट जब मैं मैट से दूर हुई, जब मैं बेड पे थी, तो सिर्फ वो रेसलिंग कैसे करना है उसके ऊपर मैंने पूरा अपना गणित शुरू कर दिया. कि फिर मैंने जैसे ही ऑपरेशन हुआ, सब वो चीज़ें हुआ, तो मैं फैमिली से दूर हो गई. क्योंकि मैं जब भी कोई घर पर आता तो अरे बेचारी को इंजरी हो गई, जब भी वो बेचारी बोलते मेरा हिम्मत वहीं पर टूट जाता कि यू नो. तो मैं अपने आप को कॉन्फिडेंस दे रही हूँ, मैं इमोशनली अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर रही हूँ, बट वही बेचारी. फिर मेरे को गुस्सा आने लगा कि मेरे को बेचारी होके बेड पे पड़े रहने से अच्छा है कि मैं कहीं जाऊं ट्राई करूं. फिर मैं बेंगलोर निकल गई, मेरी फैमिली से कोई भी नहीं था, मैं लेके ही नहीं गई. वो पुश कर रहे हैं लेकिन मैंने मना कर दिया, क्योंकि मैं चाह रही थी कि वो टाइम पीरियड पे मुझे वो लड़ाई है वो मेरी खुद से है. और जितना अगर मैं अकेली लड़ूंगी तो मेरी जो एक हिम्मत है एज ए एथलीट, मैं खुद को भी अप्रूव कर पाऊंगी, मेरा खुद का कॉन्फिडेंस जो मैं खुद ही बिल्ड करूंगी वो कभी कोई नहीं तोड़ पाएगा. तो उस टाइम पे मैंने जब अकेले के साथ में काम किया, उस टाइम पे मुझे मेरी पावर समझ में आई कि मैं एज ए एथलीट, एज ए वुमन एथलीट, मैं अकेली भी कुछ बहुत कुछ कर सकती हूँ लाइफ में. उसके बाद में जब कमबैक हुआ है तो वही सेम आपको जब मैट पे होते हो तो वो चीज़ें याद आती हैं कि आपको फिर से इंजरी ना हो जाए. सेम चाइना के साथ में मेरा मैच हो रहा है, और फिर जब मैं एशियन गेम्स में मेरा सेकेंड टाइम जब उसके साथ में मैच हुआ, तो मैं बस सुबह शाम, मेरा कोई गोल नहीं था मुझे मेडल लेना है, मुझे हारना है या क्या होगा, मुझे सिर्फ ये था कि भगवान चाइना के साथ मैच हो जाए और मुझे कुछ नहीं चाहिए. उसके बाद मैं चाहे हार जाऊं मैं उसको तो छोड़ूंगी नहीं किसी भी हाल में. टू बी एबल टू बी द पोस्टर गर्ल, द पोस्टर बॉय ऑफ अ स्पोर्ट फॉर सो मेनी इयर्स, द लॉन्जेविटी, कैन यू टेल मी अबाउट दैट? या फॉर श्योर. आई थिंक यू नो फॉर स्क्वॉश प्लेयर्स, Like I said before, that like you don't make a lot of money from squash, even on the pro tour. So we truly do this because, you know, we're passionate, we love playing for India and winning medals at the highest stage. Unless you really want it, like it's not going to happen. And I think for Saurav, myself, we really want it every day, you know, with training, with playing tournaments, and we actually enjoy doing what we do and traveling the world. And I think as long as you feel that you have a lot more to give and you have, you know, more to give as an athlete or as a squash player, I think you will keep going back and doing the work.